إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون وقال شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما محترم حاضرین جمعہ, خواتین اسلام, اللہ تعالیٰ کی تعریف ہو جس نے ہمیں یہ مبارک ایام میسر کیے. ان گنت و بے شمار درود و سلام کا تحفہ ہو جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر, جن کے ذریعے سے اسلام جیسی عظیم نعمت ہم تک پہنچی صلی اللہ علیہ وسلم. حمد و صلات کے بعد, قبل اس کے کہ میں اپنے عنوان پر گفتگو کروں, ایک بات بتا دینا چاہتا ہوں, یہ کہ ڈسٹنس کا خیال رکھیے, بلکہ الگ الگ ہو کر کے بیٹھیے, اپنے ماسک استعمال کیجئے اور باقی لوگ اب جو آئیں گے انشاءاللہ ان کو اوپر بھیج دیا جائے, اوپر جگہ ہے, اوپر جو ہے وہ نماز کی ادائیگی کریں. اس لیے کہ اللہ نہ کرے کہ الحمدللہ ابھی تو ہم مسجد کے اندر آ سکتے ہیں, نماز پڑھ سکتے ہیں, چلو دور ہی صحیح مگر پھر بھی دور رہ کر کے بھی مسجد میں آ کر عبادت کر لے سکتے ہیں, کہیں ایسا نہ ہو کہ ہماری لاپرواہی سے وہ دن بھی آئے کہ مسجدوں میں لاک ڈالنے کا حکم آ جائے. اسی لیے اس سے بہتر یہ ہے کہ اس کو اپنا لیا جائے. بہرحال آج جس موضوع پر مجھے گفتگو کرنی ہے وہ موضوع ہے رمضان تربیت کا مہینہ. اس سلسلے میں میں نے سورۃ البقرہ کی دو آیتیں پڑھی. پہلی آیت بڑی مشہور آیت ہے اور جب بھی رمضان آتا ہے یہ آیت ہر خطبے میں پڑھی جاتی ہے, اکثر لوگوں کو سن سن کر کے یاد بھی ہو جاتی ہے آیت. وہ آیت کیا ہے؟ یا ایھا الذین آمنوا, اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو, کتب علیکم الصیام, تمہارے اوپر رمضان کے روزے فرض کیے گئے ہیں, کما کتب علی الذین من قبلکم, تم سے پہلے لوگوں پر بھی روزے دیے گئے تھے, اس لیے روزے تم کو دیے گئے ہیں, لعلکم تتقون, تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ, متقی بن جاؤ. یعنی اللہ تعالیٰ نے روزے یوں ہی نہیں دیے ہیں. اللہ تعالیٰ کا مقصد یہ نہیں کہ بس بندہ بھوکا پیاسا رہے, ذرا اس کو ستا لوں بندے کو, نہیں, اللہ کا مقصد یہ نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے روزے جو دیے ہیں ہم کو نا, یہ رمضان کا مہینہ جو دیا ہے ہم کو, اس کے پیچھے ایک بہت بڑی وجہ ہے اللہ تعالیٰ کی, اور وہ وجہ کیا ہے؟ لعلکم تتقون, جو آیت کے آخر میں کہا گیا کہ اللہ ہمیں متقی بنانا چاہتا ہے, اللہ ہمیں پرہیزگار بنانا چاہتا ہے.
अभी आगे इंशाल्लाह मैं इसी बात पर गुफ्तगू करूंगा कि रोजे के अंदर ऐसा खास क्या है कि जिसकी वजह से हम मुत्तकी बन जाएंगे, रोजे के अंदर ऐसी क्या खास क्वालिटी है जिसकी वजह से हम परहेजगार बन जाएंगे। दूसरी आयत जो मैंने पढ़ी है उसको भी समझ लें। दूसरी आयत मैंने पढ़ी है शहर रमजान अल्लज़ी उन्ज़िला फीहिल कुरान हुदल लिन्नास वबय्यिनातिन मिनल हुदा वल फुरकान। अल्लाह ने कहा रमजान वो महीना है जिसमें हमने कुरान को नाजिल किया है। सोचिए, अल्लाह ने कहा रमजान वो महीना है जिसमें हमने कुरान को नाजिल किया है, और कुरान क्या है? हुदल्लिन्नास है, लोगों के लिए हिदायत का सरचश्मा है, हिदायत का जरिया है। क्या? कुरान। तो जिस महीने में कुरान जैसी मुकद्दस किताब का नुजूल हुआ, जिस महीने में हिदायत का सरचश्मा अल्लाह की किताब नाजिल हुई, वो महीना कैसा होगा जरा सोचिए। क्या उस महीने से और उसके फ्यूज व बरकात से हम हिदायत याफ्ता नहीं बन सकते? क्योंकि अल्लाह ने अपने हिदायत का सरचश्मा इसी महीने के अंदर नाजिल किया, कुरान को जो हुदल्लिन्नास है इसी महीने के अंदर नाजिल किया, तो इस महीने के फ्यूजू बरकात से हम मुत्तकी क्यों नहीं बन सकते, हम परहेजगार क्यों नहीं बन सकते, हम तकवा अख्तियार करने वाले क्यों नहीं बन सकते, हम अच्छे क्यों नहीं बन सकते? बन सकते हैं। और इसीलिए हम देखते हैं, क्योंकि ये हिदायत का सरचश्मा जिस महीने के अंदर नाजिल हुआ वो महीना है, तो इस महीने में हम देखते हैं कि इस महीने के आते ही बहकने वाले संभलने लगते हैं, गुनहगार गुनाहों से रुक जाते हैं, बेदीन दीनदार बन जाते हैं, बेनमाजी नमाजी बन जाते हैं, लोग नेकियों में आगे बढ़ने लगते हैं, गुनाहों से बचने लगते हैं, बचाने लगते हैं। और जो इस महीने में ना सुधर सके तो फिर बताओ किस महीने में सुधरेगा, है ना? ये इस महीने के फ्यूज़ बरकात है। और इस महीने के अंदर अल्लाह ने जो अपनी किताब नाजिल की, जो हुदल लिन्नास है, उसके फ्यूज़ बरकात है कि बहकने वाले संभलने लगते हैं, गुनहगार गुनाहों से बचने लगते हैं, है ना, बेनमाजी नमाजी बन जाते हैं। आज हम यही देखेंगे आज के खुतबे के अंदर मुख्तसरन कि रोजे के अंदर ऐसी क्या खास बात है, क्या रोजा हमको सिखाता है, ये महीना हमें किस बात की तरबियत देता है, क्या ऐसी खास क्वालिटीज बताता है ये हमारे अंदर पैदा करता है कि जिनको अपनाने से हम मुत्तकी बन जाएंगे, हम परहेजगार बन जाएंगे, है ना? वो क्वालिटी हम देखते हैं एक एक। नंबर एक, ये महीना या रोजा इस तसव्वुर को मजबूत करता है, इस अकीदे को मजबूत करता है हमारे अंदर कि अल्लाह हमको देखना है, इस सोच को और इस तसव्वुर को ये रोजा, ये रमजान का महीना मजबूत करता है कि अल्लाह हमें देख रहा है। आप खुद ही सोचिए, हम कमरे के अंदर मौजूद होते हैं, प्यास लगी है, गला सूखा हुआ है, कमरे के अंदर कोई नहीं है, एक घूंट अगर पी लें कोई नहीं जान पाएगा, इफ्तारी के वक्त कोई नहीं कहेगा अरे यूं तो रोजा नहीं है, ना कोई जानेगा, बस पी लूं उससे क्या फर्क पड़ता है, है ना, कोई जान नहीं पाएगा। लेकिन फिर भी आदमी नहीं पीता है, कोई घर में नहीं है, कमरे में कोई नहीं, मगर फिर भी नहीं पीता, क्यों? मेरा रोजा टूट जाएगा, उसका जमीर खुद कहेगा आपका रोजा खराब हो गया, रोजा खुद तुमने तोड़ दिया, गुनाह का इर्तिकाब किया। तो ये रोजा, ये महीना इस तसव्वुर को मजबूत करता है कि अल्लाह हमको देख रहा है। तो जरा सोचिए, अगर ये तसव्वुर हमेशा हमारे अंदर बरकरार रहे कि अल्लाह हमको देख रहा है, तो क्या कभी कोई गुनाह करेगा? कोई गुनाह करेगा? ये तसव्वुर जब मजबूत रहे, और ये तसव्वुर रोजे से मजबूत होता है, रोजा हमारे अंदर पैदा करता है। मुख्तसरन मैं बात जिक्र कर रहा हूं। दूसरी चीज जो खास बात रोजों से हमको मिलती है, जबान की हिफाजत की तरबियत करता है रोजा, जबान की हिफाजत। क्योंकि रोजे के अंदर कह दिया गया है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन लम यदा कौल ज़ूरी वल अमल बिही फलैस लिल्लाहि हाजतुन फी अन यदा ताअमहू व शराबहू,
कि जो शख्स झूठ बोलना ना छोड़े, झूठ पर अमल करना ना छोड़े, तो फिर अल्लाह ताला को कोई जरूरत नहीं है कि ऐसा बंदा अल्लाह के लिए खाना पीना छोड़ दे। जरूरत ही नहीं है, क्योंकि अल्लाह ताला वैसे भी रोजा नहीं मानेगा। जब आदमी झूठ बोलना नहीं छोड़ता, गीबत करना नहीं छोड़ रहा है, बुराई करना नहीं छोड़ रहा है, गाली गुलूज करना नहीं छोड़ रहा है, जबान की सारी बुराइयां वो कर रहा है, तो फिर कोई जरूरत नहीं कि खाना पीना छोड़ दे, क्योंकि वैसे ही उसका रोजा नहीं माना जाएगा। खाना पीना छोड़ देना उसका वेस्ट। तो एक आदमी रोजा रखते हुए जब इस बात को जानता है तो वो क्या करता है, अगर कोई आदमी गाली भी दे रहा है तो हदीस के मुताबिक कहता है कि भाई गाली का जवाब मैं भी गाली नहीं दूंगा, क्योंकि मैं तो इन्नी साइम हूं, मैं तो रोजे से हूं, मैं रोजेदार हूं, मैं रोजे से हूं, मैं तेरे गाली का जवाब गाली से नहीं दूंगा। हाँ, ऐसा हो जाता है। तो ये महीना हमको जबान की हिफाजत की तरबियत देता है कि रमजान में रोजा रखते हुए झूठ बोलना नहीं है, गाली गुलूज करना नहीं है, गीबत करना नहीं है, चुगली करना नहीं है, हाँ, और अपनी जबान से किसी को सताना नहीं है, किसी को कोई गलत अल्फाज कहना नहीं है। ये रोजा, ये महीना हमको सिखाता है। बाप जरा सोचिए, अगर पूरी जिंदगी इंसान की ऐसे ही हो जाए तो जबान की बुराई से तो महफूज हो गया, और जबान की बुराई से जब महफूज हो गया, रब्बे काबा की कसम, जन्नत में जाना उसका यकीनी हो गया, जन्नत में जाना उसका बहुत बहुत चांस हो गया, जन्नत में हो जाएगा। क्यों? क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अक्सर लोग जो जहन्नम में जाएंगे वो जबान की वजह से जाएंगे, जबान की हिफाजत ना करने की वजह से जाएंगे, और जबान की हिफाजत हमें रोजा सिखाता है। चलिए, नंबर 3, इंसान 2 शहवतों के आगे हथियार डाल देता है। मैं समझाने के अंदाज में बातें कर रहा हूं, क्योंकि मैं ज्यादा चीख भी नहीं सकता। इंसान 2 शहवतों के आगे हथियार डाल देता है, मजबूर हो जाता है, या यूं कह लीजिए शैतान भटका देता है आसानी के साथ। 2 शहवतें, नंबर 1 ये बतन, पेट की शहवत है ना, इसके अंदर कितना भी डालो बस ही नहीं होता आदमी, बस और होना और होना और होना और होना, पेट की भूख कभी नहीं मिटती, और माल होना और माल होना। इंसान कभी पेट भर गया नहीं बोलता कि बस अब इतना ही सोना अल्लाह ताला, नहीं, अगर 2 सोने के पहाड़ दे दिए जाए तो तीसरे के चक्कर में पड़ा रहेगा। ये हालत है इंसान की। तो एक है पेट की शहवत, जब ये बेकाबू हो जाती है ना, लालच से भर जाती है, तो इंसान क्या करता है, हराम कमाता है, हराम खाता है, सूद लेता है, रिश्वत लेता है, चोरी करता है, अमानत में खयानत करता है, नमाजों के औकात में भी दुकान खुली रखता है, ग्राहक आ जाएगा, नमाज पढ़ने जाऊंगा तो ग्राहक चला जाएगा, कारोबार खराब होगा, इसलिए नमाज छोड़ देता है मगर दुकान पर बैठा रहता है ना, क्योंकि उसकी भूख ही नहीं मिट रही है। तो ये पेट की शहवत है। और एक दूसरी शहवत जिसके आगे इंसान मजबूर हो जाता है वो है जिंसी शहवत, है ना, जिंसी शहवत। अगर जिंसी शहवत अनकंट्रोल होती है तो इंसान अपनी इज्जत, अपने वकार को भूल जाता है और सब कुछ बर्बाद कर देता है, सब कुछ बर्बाद कर देता है। लेकिन पते की बात बताऊं, कमाल की बात, रोजा इन दोनों ख्वाहिशात को कंट्रोल करता है, रोजा इन दोनों ख्वाहिशात को लगाम देता है। इंसान के सामने खाने पीने की अशिया रखी हुई है मगर फिर भी नहीं खाना है, जमजम रखा हुआ मगर नहीं पीना है, वो बीवी जिसको मेहर देकर के हलाल किया है उसके करीब नहीं जाना है। तो रोजा इन दोनों ख्वाहिशात को कंट्रोल करता है, लगाम देता है, है ना, रोजा लगाम देता है। और रोजा जिंसी ख्वाहिशात को कंट्रोल करने का बेहतरीन जरिया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, या माशरा शबाब मन इस्तता मिनकुम अलबात फलतज़व्वज, ऐ नौजवानों की जमात, नानो नफका की ताकत हो जाए, शादी की उम्र हो गई है, शादी कर लो, शादी कर लेनी चाहिए। नानो नफका से मुराद बिल्डिंग बना लेना, 50 लाख का कारोबार शुरू कर देना, 2 लाख की गाड़ी हो जाना, ये मुराद नहीं है, बस खा सको, खिला सको, रह सको, इतना काफी।
शादी की उम्र हो गई, नानो नफका की ताकत है, शादी कर लो, इसलिए कि शादी निगाहों को पस्त कर देने वाली चीज है। निगाहें इधर उधर नहीं भटकेंगी, इधर उधर किसी को नहीं देखेंगी, निगाहों की हिफाजत होगी शादी से, और शर्मगाह की हिफाजत करने वाली चीज है शादी। हाँ, अगर तुम मजबूर हो, तुम्हारे पास नानो नफका की ताकत ही नहीं है, फकीर हो, कल्लाश हो, खुद खाने के लाले पड़े हैं, जिस दूसरों को लेकर आओगे तो कहां से खिलाओगे, ऐसी सिचुएशन है, तो फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फअलैहि बिस्सौम, तो रोजा रखा करो, क्योंकि रोजा तुम्हारे शहवत को कंट्रोल करने वाली चीज। तो अजीजा ने गरामी कहने का मतलब क्या है कि देखिए, रोजे से हमको ये दोनों चीजें भी कंट्रोल करती हैं, एक हमारे ये ख्वाहिश, पेट की ख्वाहिश, और एक जिंसी ख्वाहिश, रोजे से कंट्रोल होती है। आगे चलिए, नंबर चार, रोजा रमजान हमको खूब नेकी करने की तालीम देता है, खूब नेकी में मेहनत करने की तालीम देता है, बल्कि नेक काम कर करके थक जाने की तालीम देता है। मैं देखता हूं ना कितने सारे बुजुर्ग लोग हैं अल्हम्दुलिल्लाह तरावी की नमाज में खड़े होते हैं, आमतौर से अगर उतना लंबा करात कर दो नमाजों के अंदर, करात करनी भी चाहिए, कर दो तो बोल पड़ेंगे, इतनी लंबी किरात, बुजुर्गों का एहतराम तो करो, हमारा एहतराम तो करो, लेकिन फिर भी तरावी है, वो जानते हैं कि ये तरावी की नमाज है, वो थक जाते हैं, उनके पैरों में दर्द होता है, मगर कहते नहीं हैं, फिर भी रोजाना अल्हम्दुलिल्लाह तरावी की नमाज में हाजिर रहते हैं, फिर भी मौजूद रहते हैं। रोजा यही तो हमको तालीम देता है कि इबादत करते करते थक जाओ। जी हाँ मेरे भाइयों, ये थकना अल्लाह को महबूब है, ये तुम्हारे पैरों का दर्द अल्लाह को प्यारा है, ये तुम्हारे पैरों के अंदर सूजन का आ जाना खड़े होकर के, ये अल्लाह को महबूब है। और इसीलिए तो हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी खड़े होकर के तहज्जुद की नमाज में जब किरात करते थे, इतनी लंबी किरात करते थे, पैरों के अंदर सूजन आ जाती थी। अम्मा आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा पूछती थी, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके अगले पिछले सारे गुनाह तो माफ हैं, आप मासूम अनिल खता हैं, फिर इतनी मेहनत क्यों, फिर इतनी इबादत क्यों, फिर इतना लंबा कयाम क्यों, इतने लंबे रुकू क्यों, इतने लंबे सजदे क्यों? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहा करते थे, आयशा, क्या मैं अल्लाह का शुक्रगुजार बंदा ना बन जाऊं, क्या मैं अल्लाह का शुक्रिया अदा ना करूं जो उसने मुझ पर इतने सारे इनामात किए। तो आपका यह थकना इबादत करके, ये अल्लाह को महबूब है, अल्लाह को प्यारा है। और ये रमजान हमको सिखाता है कि खूब इबादत करो, इबादत करते थक जाओ, सो जाओ, तो तुम्हारा सोना भी इबादत है, ये रमजान हमको सिखाता है। और इसके साथ साथ नंबर पांच, रात में इबादत करना, ये रमजान हमको सिखाता है, रात में इबादत करना, है ना, रात में इबादत करना। आमतौर से हम लोग रातों के अंदर कहां इबादत करते हैं, सो जाते हैं, या बहुत सारे लोग यूं ही रात गुजार देते हैं, लेकिन रमजान हमको सिखाता है कि रात में इबादत करनी है। नंबर छह, रमजान रोजा इंसानियत नवाजी का सबक देता है, इंसानियत नवाजी का सबक। हम भूखे रह रहे हैं, हमें भूख का एहसास हो रहा है, भूख क्या चीज है, हम प्यासे रह रहे हैं, हमें प्यास का एहसास हो रहा है कि पानी की क्या वैल्यू है, प्यास की क्या वैल्यू है, हमको पता चल रहा है। अल्लाह ताला ये तालीम देना चाहता है कि मेरे बंदो, तुम भूखे हो, तुम्हें भूखे होने का एहसास है, तुम प्यासे हो, तुम्हें प्यास का एहसास है, लेकिन जरा सोचो, तुम एक दिन एक महीने में एहसास वाले बन गए कि हाँ भूख क्या चीज है, प्यास क्या चीज है। वो गरीब बंदे, वो मिस्कीन बंदे, वो यतीम, वो बेवाएं, वो बेसहारा, कि जो वाकई में भूखे रहते हैं, जिनका पता नहीं कि खाना कहाँ से आएगा, बस कोई लाकर दे दिया तो खा लेते हैं, कोई सहारा बन गया तो खुश हो जाते हैं, जरा सोचो उनका आलम क्या होता होगा। तो ये महीना, ये रोजा इंसानियत नवाजी का सबक देता है कि गरीबों से हमदर्दी होनी चाहिए, गमखारी होनी चाहिए। रोजा एहसास दिलाता है कि भूख क्या चीज है, रोजा एहसास दिलाता है कि प्यास क्या चीज है। और इसी वजह से अल्लाह के अच्छे बंदे दिल खोल करके इस महीने के अंदर खर्च करते हैं, सबको खैरात करते हैं, क्योंकि रोजा हमको यह तालीम देता है, हमें एहसास दिलाता है।
और इसीलिए ये महीना हुब्बुल मसाकीन का महीना भी कहलाता है, मिस्कीनों से मोहब्बत करने का महीना ये महीना कहलाता है। नंबर सात, ये महीना इबादत की तरबियत देता है, खूब इबादत करो, जैसे नमाज की पाबंदी, दुआओं का एहतमाम, जिक्र अस्कार का एहतमाम, कुरान की तिलावत, पूरा महीना इशा के बाद तरावीह, तरावीह पढ़ने के बाद फिर घर जाना, फिर सोना, फिर जल्दी उठना, फिर सहरी करना, फिर सहरी के बाद नींद से आंखें बोझल हो रही हैं मगर फिर भी अभी सोना नहीं क्योंकि फजर की नमाज पढ़नी है, फजर की नमाज पढ़ना, ये सारी चीजें कौन सिखा रहा है? अल्लाह रब्बुल आलमीन इस महीने के जरिए से, रोजे के जरिए से हमको सिखा रहा है। अब जरा सोचिए, कोई आदमी अगर अल्लाह के इस मकसद को समझ गया, जबकि वो इशा की नमाज पढ़ करके घर जाता है, ताखिर से सोता है, जल्दी उठता है, तो बाकी दिनों में फजर की नमाज के लिए क्या उसको उठने में दिक्कत होगी? नहीं होगी। अब जो उठ जा रहा है तो उसमें तो और आसानी उसके लिए उठने में है, है ना? रोजा हमको सिखा रहा। अच्छा, ये महीना रमजान और ये रोजा रूह का भी महीना है, रूह का। आप सुनकर हैरान होंगे, रूह का महीना क्या? हमारा जिस्म जो है ना, हमारी बॉडी जो है, ये दो चीजों से मिलकर के बना है, एक हमारा जिस्म बॉडी और एक रूह। जैसे जिस्म की जरूरत होती है वैसे ही रूह की जरूरत होती है, जैसे जिस्म की ग़िज़ा होती है ऐसे रूह की भी ग़िज़ा होती है, है ना? लेकिन जिस्म की ग़िज़ा क्या है? खाना पीना है। रूह की ग़िज़ा क्या है? रूह की ग़िज़ा खाना पीना नहीं है, बल्कि रूह की ग़िज़ा वो ग़िज़ा है जो हमें रमजान के अंदर भरपूर मिलता है, भरपूर मिलता है। रूह की ग़िज़ा क्या है? रूह को किस चीज से ताकत मिलती है? रूह को ताकत मिलती है कुरान मजीद की तिलावत से, रूह को ताकत मिलती है जिक्र अस्कार से, रूह को ताकत मिलती है दुआ मुनाजात से, रूह को ताकत मिलती है गरीबों की मदद करने से, रूह को ताकत मिलती है एतकाफ से, रूह को ताकत मिलती है रोजों से। इसीलिए अगर रूह ताकतवर हो तो कमजोर जिस्म के बावजूद भी इंसान ताकतवर होता है। हमारे असलाफ घर थे, उनके जिस्म के अंदर जिस्म की जो ग़िज़ा होती थी वो ज्यादा नहीं मिलती थी, उनको भूखे रहते थे, प्यासे रहते थे, खाने पीने की ज्यादा चीजें नहीं होती थी, लेकिन चूंकि रूह की ग़िज़ा भरपूर होती थी इसीलिए रूह की ताकत से बड़े बड़े दुश्मनों को शिकस्त दे दिया करते थे, क्योंकि रूह बहुत मजबूत होती थी। आज हमारा जिस्म बहुत मजबूत है मगर रूह बहुत कमजोर है, हमें जरूरत है रूह को भी मजबूत करने की। और नंबर नौ, गुनाहों से बचने की तरबियत का महीना है ये रोजा, ये रमजान गुनाहों से बचने की तालीम देता है, तरबियत देता है। माहे रमजान के आते ही हमने मौसीकी छोड़ दी है, नहीं वरना एयरफोन कान में लगा करके बच्चे जब तक एयरफोन नहीं लगा लिए तब तक गाड़ी नहीं चलाते है, नहीं सोने से पहले सुनना जरूरी। कुछ भी बैठे हुए हैं ऐसे खाली सुनना जरूरी है, लेकिन रमजान आते ही मौसीकी छूट गई। हद तो ये है वो ऑटो वाले जो बहुत जोर से लगाकर घूमते थे, चलो इतना तो सुधार आया कि मौसीकी छोड़ करके, गंदी चीजें छोड़ करके थोड़ा, हालांकि वो भी गलत है, वो भी हराम ही है, कव्वाली पर आ जाते हैं, यानी अपने नाइयत से सुधर गया हूं, मतलब गाने तो नहीं लगा रहा हूं, कव्वाली लगा रहा हूं। तो रमजान, माहे रमजान आते ही हमने मौसीकी छोड़ दी, झूठ बोलना छोड़ दिया। रमजान आया, कारोबार में दीनदारी आ गई, रमजान से पहले दीनदारी नहीं थी, कुछ भी लूटो घसूटो कुछ भी सब जायज था, मगर रमजान आते ही कारोबार में दीनदारी आ गई। रमजान हमें सिखाया कि रमजान के एहतराम में जबान से झूठ मत बोलो, हमने जबान को कंट्रोल में कर रखा, हमने आंखों से खयानत ना की, हमारे कानों ने कभी रमजान के महीने में गलत बात ना सुनी, हमारे कदम गलत मंजिल की तरफ ना उठे, हमारे हाथों ने किसी जालिम की मदद ना की, हमारे ख्याल में कोई गलत चीज नहीं आई, ऐसे साल भर हमको रहना है। ये रोजा हमको तालीम दे रहा है, ये रोजा हमको तालीम दे रहा है। और ये इबादत का महीना है, दसवीं चीज, आखिरी चीज जो जिक्र कर रहा हूं मैं, ये इबादत का महीना है, कारोबार का महीना नहीं। कारोबार करना जायज है, हलाल है, लेकिन वो कारोबार की जिसकी वजह से आपकी फर्ज नमाजें छूट जाएं, वो कारोबार बहुत बुरा है।
वो कारोबार जिसकी वजह से आपकी जमात छूट जाए वो कारोबार आपके लिए बहुत बुरा है। इस महीने के अंदर आपकी जमात छूट जाए, इस महीने में नमाज आपकी छूट जाए कारोबार की वजह से, वो कारोबार बहुत बुरा है आपके लिए। ये महीना इबादत का महीना है, किस्म किस्म के पकवान खाने का महीना नहीं। बेशक अल्लाह की नवाजिशें हैं, उसकी रहमतें हैं, लेकिन कहने का मतलब क्या है, अपने खवातीन को तालीम दो, रहम करो उनके ऊपर, उनको बताओ कि सारा दिन पकवान के बारे में ना सोचें, सारा वक्त किचन में ना गुजारें, बल्कि खुद आप बोलो कि अल्लाह के वास्ते थोड़े पकवान करो, ज्यादा वक्त कुरान की तिलावत करो, जिक्र अस्कार करो, और इसी तरीके से नेक आमाल करो। बहुत सारे शोहर होते हैं कम सामान दस्तरखान पर देखकर नाराज हो जाते, क्या कर रही थी, इतने थोड़ी चीजें कुछ और पका लेना था। कभी ये नहीं बोलते कि कुरान कितना पढ़े आज, बच्चे आज कुरान पढ़े कि नहीं पढ़े, नवाफिल कितना पढ़े, जिक्र अस्कार किए कि नहीं किए, कभी नहीं पूछते। हाँ, पकवान जो है मगरिब में देखते कम है तो बोलना शुरू कर दे, डांटना और पका लेना था, बहुत कम है, रमजान का महीना है, बरकतों वाला, यानी पूरी बरकत सिर्फ दस्तरखान पर नजर आनी चाहिए, रमजान की सारी बरकत दस्तरखान पर दिखनी चाहिए, हमारे अंदर नहीं, हमारी इबादतों में नहीं, है ना। पूरी जितनी बरकत सब या तो कारोबार में दिखे या फिर दस्तरखान पर दिखे। बरकत का मतलब हमने यही समझ लिया, हालांकि बरकत जो रमजान की है वो हमारे अमाल के अंदर होनी चाहिए। बहरहाल ये 10 चीजें मैंने जिक्र की आप लोगों के सामने। अब मैं अपने खुतबे के शुरू में जो बात जिक्र किया था उस पर आता हूं। आयत जो मैंने पढ़ी थी, पहली आयत सूरह बकरा की आयत नंबर 183, अल्लाह ने फरमाया कि हमने रमजान का महीना रोजे तुमको इसलिए दिए ताकि तुम मुत्तकी हो जाओ। ये सारी चीजें अल्लाह ने इस महीने में हमको दी, और इसीलिए रोजा हमको दिया, इसीलिए रमजान हमको दिया। अगर ये चीजें हम अपनाते हैं और अपनाने के साथ ये चीजें साल भर हमारे साथ रहती हैं तो समझ लीजिए लअल्लकुम तत्तकून का मतलब पूरा हो गया। लेकिन अगर रमजान खत्म होते ही पहले वाली जिंदगी आ गई, रमजान खत्म होते ही फिर जुम्मा जुम्मा सिर्फ है नहीं मस्जिद के अंदर आ रहे हैं, रमजान खत्म होती ही फिर वही हो गया कि फजर जोहर असर सब गायब है, तो फिर समझ लीजिए रोजों का कोई फायदा नहीं हुआ, रमजान का आपके लिए कोई फायदा नहीं हुआ। और अल्लाह ताला का ये कौल लअल्लकुम तत्तकून ये आपके अंदर दाखिल ही नहीं हुआ। अल्लाह ताला तमाम लोगों को कहने सुनने से ज्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन इस महीने के फ्यूज़ बरकात से हमें भरपूर फ़ायदा उठाने वाला बनाए। ये महीना एक तरबियत का महीना है, अल्लाह ताला इस महीने के ज़रिए से हमारी बेहतरीन तरबियत करे और वो तरबियत हमें हासिल करने वाला बनाए। अल्लाह ताला हम इस महीने के अंदर जो इबादत कर रहे हैं और छुपे खुले जो भी हम कर रहे हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन हर नेकी को कबूल फरमा, हमारी दुआओं को, मुनाजात को, हमारी कोशिशों को, हमारी अच्छी सोच को अल्लाह कबूल फरमा। अल्लाह रब्बुल आलमीन हर बीमारी से हम तमाम लोगों को महफूज फरमा, और हमारे भाई जो बीमार हैं, परेशान हाल हैं, उनकी बीमारियों को, परेशानियों को दूर फरमा। हमारे एक भाई मोहम्मद इकबाल हैं जो जो है हमारे अजदानी साहब के रिश्तेदार हैं, उनकी तबीयत खराब चल रही है, आईसीयू में है, अल्लाह रब्बुल आलमीन उन्हें शफायाबी अता फरमा। ऐसे जितने लोग भी बीमार हैं, जितने लोग भी परेशान हैं, चाहे वो परेशानी किसी भी किस्म की हो, जायज परेशानी है किसी भी किस्म की हो, अल्लाह ताला हर किसी को हर परेशानी से नजात दे, अल्लाह ताला हर किसी को हर बीमारी से नजात दे, अल्लाह ताला हर किसी को हर मुश्किलात से नजात दे, अल्लाह ताला अमन अमान कायम कर दे, हमारे भाइयों तमाम लोगों सब लोगों की जिंदगियों के अंदर सुकून भर दे, हर किसी की जायज ख्वाहिशात को अल्लाह पूरी फरमा दे। बारी ताला हम तेरे गुनहगार बंदे हैं, खताकार बंदे हैं, गुनाह हमसे बहुत होते हैं, खताएं बहुत होती हैं, लेकिन हम जानते हैं तू बड़ा गफूर रहीम है, माफ करने वाला है, तेरे दर से कोई खाली नहीं जाता, क्योंकि तू बहुत ज़्यादा नवाजने वाला है। अल्लाह ताला हमारी खताओं गलतियों को माफ़ फरमा दे। अल्लाह ताला जब तक दुनिया के अंदर जिंदा रख, हमें ईमान पर जिंदा रख, इस्लाम पर जिंदा रख, और जो हमारा इंतकाल हो, हमारी आँखें बंद हो, इस जिस्म से रूह निकले, उस वक़्त भी हम मोमिन हों, मुसलमान हों, और हमारे ज़बान पर कलमे शहादत हो। आमीन। वाख़िरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।